हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A3 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस, हाउ टू यूज़। तो गाइस अगर आप साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहते हैं, जैसे गाइस आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं करता है, साउंड सुनाई नहीं देता है, तो गाइस आप कैसे है प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड सेटिंग्स में आपको नीचे की ओर साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है, टैप कर देना है। तो यहाँ पे आपको वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर देना है। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को गाइस यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा। एंड आपके फ़ोन में अगर रिंगटोन से आपकी नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं होगी तो आप टोन्स को सेट कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।